again repeating it, formula mass. There are many ionic, we have all the compounds which we know are not covalent in nature. That means they are not molecular. They can be ionic as well, such as sodium chloride, sodium bromide, sodium iodide, sodium fluoride, potassium chloride, potassium bromide, potassium iodide. Ye sare ionic solids hain. Theek hai? In May, the placement of ions are going to be in three-dimensional manner, where one chlorine ion is going to be surrounded by these four plus two more sodium ions, one above the plane and one below the plane. So each chlorine ion is going to be surrounded by six sodium ions. Similarly, each sodium ion will be surrounded by six chlorine ions. So there is not going to be anything called as molecule in such ionic compounds. Okay? For those cases, we have something called as formula mass. So as per the formula of the compound, we calculate its mass. Is that okay? Are we getting this point? Some substances such as sodium chloride do not contain discrete molecules as constituent units. In such compound, cationic sodium and anionic chloride entities are arranged in three-dimensional structure called lattice. In sodium lattice, crystal lattice bolte hain usko. In sodium chloride crystal, one sodium is surrounded by six chlorine, all at the same distance from it and vice versa. That is, each chlorine is surrounded by six sodium ion. Therefore, NaCl is the formula used to represent the sodium chloride, though it is not a molecule. Similarly, nahi hona chahiye. Therefore, a term formula mass is used for such ionic compounds instead of molecular mass. Are we getting this point? So formula mass exactly kya hua hamara? It is formula mass of a substance is sum of atomic masses of atom present in the formula. Is that okay? Are we getting this point? Yep. Very good. आज का डेट कितना है? 12, 12 ना? 12 ही है। अच्छा, योग, आप मुझे कल दिन में ना एक बार याद दिलाना, याद से आपका पासिंग सर्टिफिकेट जो है ना, सॉरी माइग्रेशन सर्टिफिकेट, वो मुझे ले जा करके जमा कर. It is still lying with me, and I have to go and submit it. Thank you. Problem with the migration. है पड़ा हुआ, मुझे ले जा करके देना है, मैं ले जा करके कल दे दूँगा. Okay.
यहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं, दीज आर स्पेशली इम्पॉर्टेंट फॉर नॉन मॉलिक्यूलर कंपाउंड दैट इज आयनिक कंपाउंड। ठीक है, एग्जाम्पल NaCl, KCl, KCl, etc. ठीक है, नाउ कमिंग बैक टू मोलर कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ऑफ मोल्स। मोल्स क्या था? अ कलेक्शन ऑफ मोल्स के एक्चुअली दो तीन डेफिनेशन होते हैं, आई विल वॉक यू थ्रू ऑल ऑफ देम। एक तो हमने यहां पर किया था, ठीक है, इनफैक्ट दो किया था, जस्ट वन थिंग। तो फॉर्मूला मास ऑफ ये क्या हो जाएगा हमारा, NaCl कैन एनी वन टेल मी? Na का मास होता है 23, ठीक है, Na इज 23 और Cl इज 35.5, तो NaCl का फॉर्मूला मास क्या हो जाएगा, इट विल बिकम 58.5। अब हम इसको मॉलिक्यूलर मास की तरह यूज कर सकते। सिमिलरली KCl का फॉर्मूला मास क्या हो जाएगा, KCl का फॉर्मूला मास हो जाएगा 2.5 KCl का फॉर्मूला मास हो जाएगा हमारा 39 प्लस 35.5 दैट इज 74.5। ठीक है, अब इसको मैं फॉर्मूला मॉलिक्यूलर मास की तरह यूज कर सकता हूँ। यहां पर हमारे पास मोल का डेफिनेशन दो एक डेफिनेशन लिखवाया था मैंने, दो और डेफिनेशन होते हैं, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट दैट। ठीक है, सबसे पहला चीज मोल्स के बारे में क्या है, इट इज एसआई यूनिट ऑफ काउंटिंग, इट इज वन ऑफ द फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, इट इज वन ऑफ द फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। ठीक है, यूनिट्स एंड डायमेंशंस में वी विल कम अक्रॉस दिस। उसमें अमाउंट ऑफ सब्सटेंस होता है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस मतलब काउंट ऑफ सब्सटेंस, और काउंटिंग का ऐसा यूनिट जो होता है वो मोल्स होता है। ठीक है, कितना अमाउंट चाहिए होगा, तो द नंबर ऑफ पार्टिकल्स प्रेजेंट इन एग्जैक्टली 12 ग्राम ऑफ C12। ठीक है, और वो काउंट कितना होता है, द काउंट इज इक्वल टू 6.022 × 10²³ एंटिटीज। दिस नंबर इज ऑल्सो रेफर्ड एज अवोगाड्रो नंबर। ठीक है, द सेम अवोगाड्रो हु प्रपोज द हाइपोथेसिस। ठीक है, दूसरे डेफिनेशन में ये जो होता है
moles. 1 mole is equal to 1 mole of any substance taken equal to its formula mass, amount of any substance equal to its formula mass taken in grams. Formula mass taken in grams. ठीक है. तो अगर फॉर्मूला मास हमारा NaCl का कितना है, NaCl का है 58.5, अभी देखा हम लोगों ने. ठीक है, ये क्या रहेगा फॉर्मूला मास, इट इज गोइंग टू बी इन AMU. ठीक है, दिस इज फॉर्मूला मास. बट अगर मैं 58.5 ग्राम ऑफ NaCl लेता हूं, दिस विल कंस्टिट्यूट 1 मोल. It will have exactly 6.022 into 10 to the power 23 formula units of NaCl in it. Formula units ka matlab, number of cations, kitne rahenge usme? 6.022 into 10 to the power 23 aur na kya rahega? Na plus aur itna hi Cl minus bhi rahega. Is that okay? ये बात समझ में आ रही है हम लोगों को, देयर बाय मेकिंग फॉर्मूला यूनिट ऑफ NaCl. समझा. ठीक है, दूसरा कंपाउंड मान लो मैं लेता हूं, ये आयनिक लिया मैंने, एक कोई और मॉलिक्यूल ले लेता हूं, C6H12O6. ये किसका फॉर्मूला होता है? ग्लूकोज का. ठीक है, इसका मॉलिक्यूलर मास क्या होगा? C6 12 × 6. ठीक है, प्लस 12 × 1 प्लस 16 × 6, दैट विल बी इक्वल टू 72 प्लस 12 प्लस 96, दिस विल बी 180. सो 180 AMU इज इट्स मॉलिक्यूलर मास. Now this molecular mass taken in grams kya hoga? 180. Now if I take 180 gram of glucose, theek hai, it will be equal to 1 mole of glucose. Is that okay? Formula mass taken in gram is equal to 1 mole. ठीक है, ये बात समझ में आई हम लोगों को. ओके, अब आते हैं हम गैसेस के ऊपर. तो गैसेस में क्या होता है, उनका वॉल्यूम जो होता है ना, दैट इज अ आइडेंटिटी पैरामीटर. सो फॉर एनी गैस एट एसटीपी. अब एसटीपी क्या होता है? स्टैंडर्ड टेम्परेचर. स्टैंडर्ड टेम्परेचर होता है एंड प्रेशर, स्टैंडर्ड प्रेशर. स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर इसका फुल फॉर्म होता है. ठीक है, I'll come to the values of standard temperature. And for any gas at STP, 22.4 liter of the gas will have 1 mole of its constituent
पार्टिकल। अब कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल कुछ भी हो सकते हैं, सिर्फ एटम्स हो सकते हैं मोनोटॉमिक गैसेस के लिए, मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं लाइक डायटॉमिक मॉलिक्यूल्स, ऑक्सीजन नाइट्रोजन हाइड्रोजन, या फिर पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं सच एज अमोनिया मिथेन एंड एनीथिंग लाइक दैट। ये बात समझ में आ रही है? हेलो, आ रही है, आ रही है। वेरी गुड। अभी स्टैंडर्ड हरदेव आपको भी समझ में आ रहा है? यस सर। सर ये एलटी क्या होता है? एलटी इज लीटर बेटा। ओके स्टैंडर्ड टेम्परेचर इज इक्वल टू 0 डिग्री सेल्सियस, दैट इज 273 केल्विन, ठीक है? और स्टैंडर्ड प्रेशर जो होता है वो होता है 1 एटमॉस्फेयर। अच्छा देखो, इसमें स्टैंडर्ड प्रेशर का ना थोड़ा सा लफड़ा है। लफड़ा ये है कि 94-95 के अब आसपास में ना कुछ थोड़े से चेंजेस किए गए, ठीक है, जिसमें स्टैंडर्ड प्रेशर को बदल करके 1 एटमॉस्फेयर के बदले 1 बार कर दिया गया। क्या कर दिया गया? 1 एटमॉस्फेयर से 1 बार कर दिया गया। अब दोनों में डिफरेंस कितने का होता है वो भी मैं बता दूंगा आप लोगों को। टेम्परेचर जो है वो इसी को रखा गया है 273 केल्विन। एक्चुअली ये एग्जैक्ट वैल्यू ये नहीं होता है, एग्जैक्ट वैल्यू इसकी होती है 273.15, ठीक है, बट इसको हम रफली 273 ही लेते हैं फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस। 1 ATM की वैल्यू जो होती है दैट इज 1.013 × 10⁵ पास्कल, वेर एज 1 bar जो होता है दैट इज इक्वल टू 10⁵ पास्कल। इज दैट ओके? आर वी गेटिंग दिस पॉइंट? तो 1 ATM विल बी इक्वल टू 1.013 bar। दे आर ऑलमोस्ट इक्वल बट नॉट एग्जैक्टली इक्वल। अब पॉइंट ये होता है कि अगर मेरा स्टैंडर्ड प्रेशर और टेम्परेचर ये वाला क्या कॉम्बिनेशन है, मतलब 273 एंड 1 ATM, तो हमारा मोलर वॉल्यूम जो होता है, 1 मोल का वॉल्यूम मोलर वॉल्यूम बोलते हैं, वॉल्यूम ऑफ 1 मोल इज मोलर वॉल्यूम, ठीक है, मोलर वॉल्यूम दैट इज वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय 1 मोल ऑफ सब्सटेंस, ठीक है। तो मोलर वॉल्यूम ऑफ गैसेज जो होता है दैट हैपेंस टू बी इक्वल टू 22.4 लीटर, ठीक है? ये बात समझ में आ रही है हम लोगों को, या किसी तरह की कोई प्रॉब्लम? नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके। अब जब हम इस दूसरी तरफ में आते हैं तो ये वॉल्यूम जो है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है, ठीक है? दिस विल नाउ बिकम इक्वल टू, सॉरी, ट्वेंटी टू पॉइंट 7 लीटर, ठीक है? देर इज स्लाइट चेंज। अच्छा है, इस नंबर को 22.4 को अगर मैं 1.013 से मल्टीप्लाई करता हूं तो प्रिसाइजली वी आर गोइंग टू गेट द सेम वैल्यू। इफ यू गाइज वॉन्ट टू सी इट, आई कैन सिंपली डू द कैलकुलेटर वर्क। अब तुम लोगों को तो दिखेगा नहीं, तुम लोग अपना अपना कर लो, मैं यहां पर कैलसी ओपन करके कर देता हूं कैल, ठीक ओके है?
चलो तुम लोग को भी दिखा ही देता हूँ कहाँ तुम लोग बोलते रहो। अच्छा दिख रहा है क्या कैलकुलेटर बाय एनी चांस तुम लोगों को बाय डिफॉल्ट, या नहीं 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 दिख रहा है ना? अभी दिख रहा है? हाँ अभी दिखा। वेरी गुड। सो देखो 22.4 × 1.013 इसको इक्वल टू दबाया, द वैल्यू इज 22.69 विच इज 22.7, इज दैट ओके? बात समझ में आई हम लोगों के? हाँ वेरी गुड, इंटेलिजेंट बच्चा लोग। सो ये प्रॉब्लम है बट कोई बात नहीं है, अब है तो है, क्या कर सकते हैं। हमारे बुक में जो लिया हुआ है वैल्यूज ना, वो आई थिंक 22.4 ही लिया हुआ है गैस के लिए, ठीक है? अच्छा इसमें दिया हुआ है, कोई बात नहीं, इसमें भी वो एक्सप्लेन किया हुआ है सेम चीज। सो वी हैव थ्री डिफरेंट थिंग्स फॉर टू एक्सप्लेन नंबर ऑफ मोल्स, या वन मोल को रिप्रेजेंट करने के लिए वी हैव थ्री थिंग्स, एंड अकॉर्डिंगली नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास तीन डिफरेंट फॉर्मूले होंगे, ठीक है? नंबर ऑफ मोल्स के लिए हमारे पास क्या क्या फॉर्मूले होंगे? सो वी विल हैव दीज थ्री फॉर्मूलाज, पेज 09। पहला फॉर्मूला नंबर ऑफ मोल्स यहां पर लिख देता हूं, दिस इज जनरली कॉल्ड नंबर ऑफ मोल्स वाई डायग्राम। वाई डायग्राम क्या बोलता है हमारा? ठीक है कर देते हैं, और तीन एरो बनाते हैं, एक एरो, दो एरो, और इधर ये तीसरा है, ठीक है? इन तीनों एरो को फिर से हम ज्वाइन कर देंगे स्ट्रक्चर में, सो दैट मैं इसको हिला डुला पाऊँ एज पर माई विल। और अब इसमें तीन बॉक्सेस और लगा दे, सो द थ्री बॉक्सेस आर गोइंग टू कम हियर, एक बार इसी को कॉपी कर देता हूँ, इसको इस तरफ लगा देता हूँ, और एक और कॉपी कर लूंगा नीचे लगा देता, ठीक है? अब इसमें वैल्यूज भर देता, ठीक है? तो पहला जो हमको फॉर्मूला मिलेगा वो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस टेकन इन ग्राम, नंबर ऑफ मोल्स क्या होगा? दैट विल बी इक्वल टू अमाउंट, हाँ अमाउंट या वेट ऑफ सब्सटेंस, मास ऑफ सब्सटेंस इन ग्राम्स, मास ऑफ एनी सब्सटेंस, सब्सटेंस इन ग्राम्स, ठीक है? इन ग्राम, तो केजी वगैरह में भी दिया होगा, तो हम क्या करेंगे उसको ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे, अपॉन फॉर्मूला मास इन ग्राम, फॉर्मूला मास ऑफ द सेम सब्सटेंस ऑब्वियसली एम जी एम एस, ठीक है? बात समझ में आ रही है?
किसी तरह की कोई प्रॉब्लम? नहीं, बाकी वेरी गुड। दूसरे तरफ वाले में कोई लिखो। बोल ही नहीं रहा है। उधर ऑफलाइन में कोई है? हाँ, एक युग सिर्फ है अकेला, बाकी सारा सब मस्ती कर रहे हैं। हरदेव, यस सर। समझ में आ रहा है? देवांग, व्हाट अबाउट यू बेटा? सर मैं तो अभी आया। हाँ, वो तो मुझे पता है, तो जो बता रहा हूँ वो समझ में आ रहा है। ठीक हाँ थोड़ा थोड़ा। है। वॉल्यूम ऑफ गैस। सर बैकअप वाला लेक्चर थर्सडे भी रहेगा? बैकअप वाला नहीं बेटा, वो जो करेंट चीजें पढ़ा रहे हैं सर ना, वो लोग, वो आप मंडे और फ्राइडे को नहीं कर पाते हो ना, उसका लेक्चर जो होगा वो रहेगा इवनिंग में, थर्सडे अच्छा ओके को। ओके ओके ओके, तो यस यस थर्सडे को आपका क्या प्रोग्राम रहता है? सर। अभी कॉलेज से जैसे छूटते हैं वैसा आ जाता हूँ। अभी लेट छोड़ रहे, पता नहीं जल्दी बुला के लेट छोड़ रहे। अच्छा, कोई बात नहीं है। वॉल्यूम ऑफ गैस एट एसटीपी इन लीटर डिवाइडेड बाय 22.4 लीटर। अच्छा, इसका एक और चीज भी रहेगा, अगर इसको एमएल में ले लेते हैं ना, तो यहाँ पर लीटर को एमएल में करने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इट विल बिकम 22400 ml। ऊपर वाला अगर एमएल में रहता है, वॉल्यूम ऑफ द गैस एमएल में रहता है, तो नीचे वाले को भी एमएल में करने के लिए हम 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इट विल बिकम 22400 in ml। ठीक है। और तीसरा जो होगा ये यहां पर वाला, वो होता है कंसेंट्रेशन नहीं, नंबर ऑफ पार्टिकल, नंबर ऑफ कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल पार्टिकल अपॉन 6.022 × 10^23, दैट इज अवोगैड्रो नंबर। इज दैट ओके? ये बात समझ में आ रही है हम लोगों को? हाँ इसका यूनिट मोल ही होता है बेटा, ठीक है ना? मोल खुद यूनिट भी है और फिजिकल क्वांटिटी भी है। सर, एएमयू 1 ग्राम एएमयू में कितना होता है? क्या बेटा? 1 ग्राम एएमयू में कितना होता 1 ग्राम एएमयू में बेटा, एक है? एएमयू जो होता है ना, दैट इज इक्वल टू 1.66, या फिर यू कैन से इट एज 1.7। 1/6.022 × 10^23 मतलब मेरा होता आंसर है। ठीक रॉन्ग ही था। है, सो हाँ 6.022 × 10^23 एमयू विल बी इक्वल टू 1 ग्राम। ठीक ओके है, हाँ वेरी गुड। इसको रब करना पड़ेगा। नीचे लिख देता हूं तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर। 1 AMU इज इक्वल टू 1/6.022 × 10^23 ग्राम, विच इज इक्वल टू 1.66 × 10^-24 ग्राम, विच इज ऑल्सो इक्वल टू 1.66 × 10^-27 kg। ठीक है, एंड देयर फॉर 6.022 × 10^23 AMU विल बी इक्वल टू 1 ग्राम। इज दैट ओके? ये बात समझ में आ रही है? वेरी गुड। हाँ। सो हमारे पास तीन फॉर्मूले आ गए।
अब इनको थोड़ा सा यूज कर लेते हैं अपने अपने क्वेश्चंस पे, जो क्वेश्चन हम लोगों से पूछा गया है यहाँ पर या सॉल्व कराया गया है। अच्छा, एवोगाड्रो कांस्टेंट जो है ना, जो 6.022 × 10²27 है, 23 है, उसको हम लोग एक दो तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। जस्ट लेट यू गाइज नो, दे आर, दैट्स इम्पोर्टेंट, ये जो एवोगैड्रो नंबर पीछे में लिखा है मैंने, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं या लिखते हैं एन नॉट और एन ए, ठीक है, बात समझा? वेरी गुड, लेट मी नाउ टेक क्वेश्चंस। ये वाला कर लिया था, फाइंड द फॉर्मूला मास ऑफ सोडियम क्लोराइड एंड कॉपर नाइट्रेट का हम लोगों ने किया था क्या फॉर्मूला मास? कोई बात नहीं है, आई टेक इट एंड वी विल डू इट। ओके, एक क्वेश्चन आ गया, बाकी के क्वेश्चंस ले लेता हूँ, फिर एक साथ सबको बैठ के सॉल्व करते हैं। नंबर ऑफ मोल्स इन द इतना ग्राम ऑफ यूरिया, कैलकुलेट नंबर ऑफ एटम्स इन ईच ऑफ द फॉलोइंग। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, उसके बाद का क्वेश्चन होगा हमारा नंबर ऑफ मोल्स एंड मॉलिक्यूल्स एट एसटीपी इन सर्टेन वॉल्यूम ऑफ अमोनिया, और फिर उसके बाद क्वेश्चन होगा हमारा इसका कुछ नहीं, उसके बहुत सारे क्वेश्चन। चलिए लेट अस डू देम वन बाय वन, इन सबको साइड में रख देते हैं। सबसे पहला 14 नंबर, ठीक है, क्वेश्चन दिख रहा है हम लोगों को, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना क्वेश्चन दिखने में? नहीं, वेरी गुड, तो सॉल्व भी करना है हम लोगों को क्या? नहीं, थोड़ा सा याद रहेगा तो ठीक है, बाकी Na इज इक्वल टू 23, Cl इज इक्वल टू 35.5, Cu इज इक्वल टू 63.5, नाइट्रोजन इज इक्वल टू 14 एंड ऑक्सीजन इज इक्वल टू 60। सो हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, पहला वाला तो एटलीस्ट कर ही सकते हैं, इजंट इट? मॉलिक्यूलर मास ऑफ NaCl क्या हो जाएगा? एक Na है और एक Cl है, सो इट विल बिकम 23 + 35.5, दैट इज 58.5 AMU, इज दैट ओके? अच्छा, यही यही आपसे पूछा होता मोलर मास तो क्या लिखते हैं, दिस मच ग्राम, मोलर मास 1 मोल का मास, राइट? That will be written as this much gram, ठीक है ना? दूसरे वाले का कैलकुलेट करते हैं, मॉलिक्यूलर मास ऑफ Cu NO3 होल ट्वाइस, दिस विल बी इक्वल टू, एक Cu है तो 1 × 63.5 प्लस नाइट्रोजन 2 है, एक यहां पर और मल्टीप्लाइड बाय 2 है,
तो 2 × 14 हो जाएगा, प्लस ऑक्सीजन कितना है, 3 यहाँ पर, और यहाँ 2 से मल्टीप्लाइड है तो 6 हो जाएगा, 6 × 16 कर लेंगे, दिस विल बिकम 63.5 प्लस 28.0 प्लस 96.0, दिस विल एड अप टू 0.5 को हम लोग साइड में रख लेंगे, इट विल बी 0.5, 8 × 14, 14 × 3 = 17 के साथ 1, 8 × 14 = 3 × 17 = 7 = 1, 9 × 2 = 11, 11 × 6 = 17 = 18, 187.5. इज दैट ओके? व्हाट विल बी द यूनिट वी कैन टेक? AMU. इज दैट क्लियर? हाँ वेरी गुड. अभी हमारे पास है नंबर ऑफ मोल्स एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ यूरिया प्रेजेंट इन 5.6 ग्राम ऑफ यूरिया. ठीक है, यूरिया का फॉर्मूला देख लीजिए, इट इज कार्बन अटैच टू ऑक्सीजन एंड देन यू हैव NH2 ऑन द राइट हैंड साइड एंड देन यू हैव अनदर NH2 ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, H2N, NH. इज दैट ओके? नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का हम लोग को पता है, यहाँ पे लिखा हुआ है. हाइड्रोजन और कार्बन का भी लिख देता हूँ, 1 होता है और कार्बन का कितना होता है, 12 होता है. हाँ कैन वी कैलकुलेट दिस मॉलिक्यूलर मास फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि बिना मॉलिक्यूलर मास के तो हम नंबर ऑफ मोल्स निकाल ही नहीं पाएंगे ना. तो सबसे पहला काम क्या है, मॉलिक्यूलर मास ऑफ यूरिया निकाले हम सारे लोग. हाँ डू इट एवरी वन. कितना कार्बन है, एक कार्बन. ऑक्सीजन कितना है, एक ऑक्सीजन. तो कार्बन का 12, 12 एंड ऑक्सीजन का 6, कितना हो गया, 28. नाइट्रोजन कितने हैं, फिर से 2 है तो 14 × 2 = 28, 28 + 28 = 56. और हाइड्रोजन कितने हैं, 4 हैं तो 56 + 4 क्या हो जाएगा, 60. एम आई मेकिंग सेंस? हाँ हरदेव? हाँ यस सर। वेरी गुड. देवांग, तुम सिर्फ आज आ रहे हो. सॉरी क्या बोले? अच्छा मैं बोल रहा हूं कि यू आर कमिंग एंड गोइंग वेरी फ्रिक्वेंटली. सर, मेरा ये वाईफाई नहीं चल रहा है। ओहो, मेरा दूसरा मेरा फोन कॉलेज में ले लिया है, कल मैच देख रहा था कॉलेज में बैठते थे। कॉलेज में बैठ के मैच बहुत अच्छा काम कर रहे थे इसीलिए ले लिया. सर, इंडिया पाकिस्तान चालू था ना अबे इंडिया पाकिस्तान हो सर, या इंडिया जस्टिफाइएबल, इंडिया अफगानिस्तान पाकिस्तान हो, की मैच है, पर जस्टिफाइएबल। हाँ इंडिया जीती सर, शायद जीती ना। हाँ इंडिया ही जीत. जीती। हाँ उसे 32 ओवर्स पे मैच खत्म हुई, मैं देखी ना, ऑल आउट हुआ है। अबे तुम लोग सब नमूने हो, पढ़ाई लिखाई कर लो थोड़ा सा. सर आप मस्त इंडिया, इंडिया कल हाँ एग्जैक्टली 300 से ज्यादा रन मारे हैं। अरे बहुत अच्छी सर बात है, तुम लोग भी कुछ रन मार लो अपना यहाँ पे. जाओ मैं तो इंजर्ड हो ठीक है, गया, मैं चुप रहता हूँ। मुझे सिलेक्ट ही नहीं किया टीम में। सर जा. 4 × 1, दिस विल बिकम 12 + 16 + 28 + 4, दैट विल बी 60 AMU. अब हमको मोल्स, नंबर ऑफ मोल्स निकालना है. जनरली नंबर को हम लोग ऐसे डिनोट करते हैं, इसको नंबर ऑफ मोल्स पढ़ते हैं. ठीक है, क्या हो जाएगा, मास ऑफ यूरिया, यूरिया अपॉन मोलर मास ऑफ यूरिया. मोलर मास, मोलर मास का मतलब मास ऑफ 1 मोल, या फॉर्मूला मास टेकन इन ग्राम बोल सकते हैं इसको. मोलर मास और फॉर्मूला मास इन ग्राम्स. ठीक है, फॉर्मूला मास
इन ग्राम्स. सो दिस विल बी इक्वल टू हाउ मच? इट विल बी सिंपली इक्वल टू 56/60. अच्छा ठीक है, 5.6/60. सो 5.6/60 ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो आई थिंक 6 9 या 54, ये पहले तो डेसिमल को नीचे लेते आते हैं, 600 हो जाएगा. इट विल बिकम 9.33, ठीक है, डिवाइडेड बाय 100, विच हैपेंस टू बी 0.0933 मोल्स. 0.0933 मोल्स. अच्छा देखो, जब ऐसे आने लगे ना तो यहाँ पे कैलकुलेट करके लिखना नहीं चाहिए, या लिख भी दिए तो कोई बात नहीं है, इसको यूज हम दूसरे फॉर्म में करेंगे. यूजेबल फॉर्म इसका हमारा ये रहेगा, 56/300, इसको 28 कर लेंगे, इसको 300 कर लेंगे, ठीक है, और एक बार और कैंसिल करेंगे तो हो जाएगा 14/150, और एक बार और कैंसिल करेंगे तो 7/75. ये मेरा यूजेबल फॉर्म रहेगा इसका. इज दैट ओके? अब यूजेबल फॉर्म से मतलब क्या है कि आगे का कोई कैलकुलेशन करना होगा तो हम ये फॉर्म यूज करेंगे, नॉट दिस फॉर्म, क्योंकि ये करेंगे तो बहुत सारे डेसिमल्स आ जाएंगे. ठीक है, तो जस्ट इन ऑर्डर टू प्रिवेंट अकरेंस ऑफ मेनी डेसिमल्स, वी विल रिस्ट्रिक्ट आवर यूज टू दिस पर्टिकुलर नंबर. दूसरा हमको क्या कैलकुलेट करना है? नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स. तो नंबर ऑफ मोल्स जो है वो नंबर ऑफ पार्टिकल्स या मॉलिक्यूल से भी रिलेटेड है. नंबर ऑफ मोल्स जो हमने फाइंड कर लिया है इज इक्वल टू 7/75, राइट? दिस इज इक्वल टू नंबर ऑफ पार्टिकल्स अपॉन एवोगैड्रो नंबर, राइट? ना 6.022 × 10³, देयर फॉर नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे? यहां पर भी नंबर ऑफ को हम ऐसे लिख सकते हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स दैट इज मॉलिक्यूल्स. यहां पर पार्टिकल्स क्या है? मॉलिक्यूल्स हैं, इसलिए मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे, राइट? ना अमोनिया एक कोवेलेंट मॉलिक्यूल है, इसकी वजह से कोवेलेंट मॉलिक्यूल होता है तभी उसका इस तरह से स्ट्रक्चर बनता है, नहीं तो क्या बनेगा? आयनिक क्रिस्टल बनेगा, ठीक है ना? जो मॉलिक्यूल होता है उसी का स्ट्रक्चर बनता है, नहीं तो क्रिस्टल स्ट्रक्चर बनता है. वो थोड़ा डिफरेंट होता है, 12th स्टैंडर्ड में पढ़ेंगे. तो दिस विल बिकम 7/75 × 6.022 × 10³. इज दैट ओके? अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग तो 21 यहां पर हो जाएगा, 3 यहां पर हो जाएगा, 2.07 यहां पर हो जाएगा, सॉरी 0.07 यहाँ पर हो जाएगा, इंटू 4 × 10²21 × 7 हो जाएगा. कुल मिलाकर के 7 × 2 = 14, 47 × 49 14.049 हो गया, इंटू 4 अभी और करना है, 21, दिस विल मेक 14 × 4 = 56, 56. ये जो है हो जाएगा 16, 196 × 10²21, जिसको मैं 5.62 × 10²22 लिख सकता हूँ. इज दैट ओके? ये बात समझ में आ रही है कैलकुलेशन हाँ, बाय एनी चांस? बाय एनी चांस मतलब समझा समझा हाँ वही पूछ रहा हूँ. समझा. वेरी गुड हरदेव, व्हाट अबाउट यू? यस सर, गॉट इट. वेरी गुड.
देवास। मुझे भी समझा, तुम्हें नहीं समझा? थोड़ा थोड़ा मतलब ज्यादा समझ, रुक थोड़ा जाओ, सा नहीं समझ। परेशान मत हो। देखो ये 10^21 को मैंने 100 × 10^23 को 100 × 10^21 लिख लिया, ठीक है। हाँ फिर इसको 25 3 75 एंड 25 4 100 कर दिया, ये वाला 4 यहां पर आ गया। फिर ये 3 को इसको डिवाइड करेंगे तो दिस विल बिकम 2.007। ये वाला और ये वाले को मल्टीप्लाई किया मैंने 7 × 2.007, तो 7 × 2 = 14 एंड 7 × 7 = 49। 3 डेसिमल के बाद 0 है, सॉरी 3 डिजिट्स के बाद डेसिमल है, तो यहाँ पर भी 3 डिजिट के बाद डेसिमल लगा दिया मैंने। अब इसको इसको मल्टीप्लाई किया तो ये मिलेगा 49 × 4 = 196 एंड 14 × 4 = 56। डेसिमल 3 नंबर, ये 0 होने की वजह से 196 के बाद कोई कैरी फॉरवर्ड रहेगा नहीं, इसलिए 56 में कुछ ऐड वैड नहीं हो रहा है, डायरेक्टली 56 मल्टीप्लाई करके लिख दिया। और 3 डेसिमल के बाद, सॉरी 3 डिजिट के बाद डेसिमल है, तो यहाँ पर 3 डिजिट के बाद डेसिमल डाल दिया मैंने। ये लिखने के बाद फिर मैंने इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख दिया है, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में डेसिमल जो है वो 1 डिजिट के बाद में रहता है, ठीक है। ओके हाँ डेसिमल के बाद सिर्फ एक ही डिजिट रहना चाहिए, सॉरी डेसिमल के पहले सिर्फ एक ही डिजिट रहना चाहिए। तो इट बिकम्स 5.62 × 10^22। डेसिमल एक प्लेस लेफ्ट लाए तो पावर एक बढ़ गया, समझ ठीक है। तो लो। नंबर यस ऑफ यूरिया मॉलिक्यूल्स कितने हो जाएंगे? इतने हो जाएंगे। अब हम लोग अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज नंबर ऑफ एटम्स इन ईच ऑफ द फॉलोइंग, ठीक है। नंबर ऑफ एटम्स जो होंगे हमारे, दे आर गोइंग टू बी इक्वल टू, पिछले पेज पर चलते हैं। नंबर ऑफ एटम्स इन ईच ऑफ द फॉलोइंग, पहला चीज है आर्गन, 52 मोल्स ऑफ आर्गन। तो 52 मोल ऑफ आर्गन में मोल्स दिया हुआ है ऑलरेडी हमारा, ठीक है ना। 1 मोल में कितने पार्टिकल्स होते हैं, कितने एटम्स होंगे? 1 मोल हैज, 1 मोल इज इक्वल टू 6.024 10^23। तो 52 मोल्स विल हैव हाउ मेनी मोल्स इज इक्वल टू 52 × 6.022 × 10^23। ए आर एटम्स, आर्गन एटम्स, इज दैट ओके? इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिख लेंगे, द नंबर इज गोइंग टू बी ओ 52 × 6.022 0.022, तो इट बिकम्स 313.144 × 10^23 ए आर एटम्स, ठीक है। और 3.13 × 10^25 ए आर एटम, इज दैट ओके? इसके बाद यहां पर 52 यू, यू क्या होता है? एटॉमिक मास, हाँ, यूनिफाइड मास और एटॉमिक मास यूनिट। एक हीलियम का मास क्या होता है? 1 हीलियम का मास इज इक्वल टू 1 Hg। Hg का मास जो होता है 4 amu होता है, ठीक है। तो 52 amu में, 52 amu या 52 U ऑफ HE में नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या होंगे? सो नंबर ऑफ पार्टिकल्स और एटम्स, इट इज गोइंग टू बी 52 U / 4 U, दैट इज 13 एटम्स।
किसके? हीलियम के. इज दैट ओके? यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, मोल्स नहीं लिया हुआ है, इसलिए 4 ग्राम और ऊपर में भी ग्राम में कन्वर्ट करने की जहमत मैंने नहीं उठाई. जहमत मतलब प्रॉब्लम मैंने नहीं ली, ठीक है ना? स्ट्रेट फॉरवर्ड कैलकुलेशन कर दिया. ओके वेरी गुड. थर्ड वन, 52 ग्राम ऑफ हीलियम. अब यहां पर 52 ग्राम ऑफ हीलियम है, सो आई हैव टू कंसिडर नंबर ऑफ मोल्स. ज्यादा क्वांटिटी है, नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल टू 52/4 इज 13 मोल्स, ठीक है? देयर फॉर नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे? नंबर ऑफ पार्टिकल्स इज इक्वल टू 13 × 6.022 × 10^23. इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, आई थिंक 78 और 13 × 26, 13 × 26, 286, 78.286 × 10^23, विच इज इक्वल टू 7.83 × 10^23. ठीक है, बात समझ में आ रही है हम लोगों के? हेलो, आ रही है समझ में। वेरी गुड, आ रही है तो बहुत अच्छी बात है. बाकी लोगों को भी थोड़ी बहुत आ रही है क्या? जी अबे तुम लोग को बोलना पड़ेगा. समझ रहा है इस वक्त। मैं ऑलरेडी बोल रही हूँ, और कितना बोलूँ? अबे तुम मत बोल, बाकियों को बोलने दो. अभी मैं बोलूंगी ही नहीं। नहीं, बोलते रहना, नहीं तो फिर मैं पढ़ा कैसे पाऊंगा और किसको पढ़ाऊंगा. ओके सामने युग है ना। हाँ हाँ, बट तू ही तो एक बोलते रहती है, तो पढ़ाने का मन राइट, वो करता बंदा बोलता ही नहीं कुछ। है. नहीं, ऐसा नहीं है, नहीं बोलता है. स्पीक युग नो ऑफेंस। कामली एंड स्विफ्टली, जब जरूरत होती है तो बोलता है, ठीक है? चलो, दिख रहा है हम लोगों को? नोट वोट भी करना है क्या भाई? एनी चांस नहीं, पीडीएफ कि पीडीएफ भेज दूंगा, नोट कर लोगे? पीडीएफ। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं. पेज नंबर 10. चलिए, कैलकुलेट द नंबर ऑफ मोल्स एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ अमोनिया इन अ गैस विच इज 67.2 dm³ ऑफ इट्स मेजरमेंट, और या मेजर्ड एट STP. इन अ वॉल्यूम दिस मच ऑफ इट्स इट मेजर्ड एट STP. सो इसमें बेटा वॉल्यूम जो है वो dm³ में दिया हुआ है. अब थोड़ा सा वॉल्यूम कन्वर्टर सीख लेते हैं, ठीक है? वॉल्यूम कन्वर्टर जो होता है, जो इस तरह का होता है, 1 m³ जो होता है ना, दैट इज इक्वल टू 1000 dm³, एंड दिस इज ऑल्सो इक्वल टू 10^6 cm³. ठीक है, अब ये dm³ जो होता है ना, वही होता है लीटर. 1 dm³ इज इक्वल टू 1 लीटर, एंड 1 cm³ इज ऑल्सो रेफर्ड एज 1 cc और 1 ml, मिलीलीटर. ठीक है, तो 1000 dm³ इज 1 dm³ इज 1 लीटर, या फिर 1 dm³ विल ऑल्सो बी इक्वल टू 1000 cc, सेंटीमीटर क्यूब और cc और ml. ठीक है, खैर फिलहाल हमें इसको कन्वर्ट कर लेना है. इट विल बी 67.2 लीटर. नाउ कैन वी ऑल सॉल्व दिस? नंबर ऑफ मोल्स क्या हो जाएंगे? कौन सा फॉर्मूला लेंगे हम लोग?
वॉल्यूम इन लीटर अपॉन 22.4 लीटर, दिस विल मेक 67.2 अपॉन 22.4, दिस विल बी 3 मोल। ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स पता चल गया है। अब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की बारी है, तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स और मॉलिक्यूल्स, पार्टिकल्स इस केस में दैट इज मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ मोल्स राइट इनटू एवोगाड्रो नंबर, हो जाएगा ना हमारे पिछले वाले फॉर्मूले से। एक हाँ वाई सेगमेंट फॉर्म, वाई सेक्शन फॉर्मूला था, इसमें नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ कंस्टेंट पार्टिकल बाय दिस है, तो नंबर ऑफ कंस्टेंट पार्टिकल विल बी नंबर ऑफ मोल्स इनटू 6.022 इनटू 10 to the power 23 हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही है हम लोगों को? हाँ देयरफॉर इट विल बी 3 into 6.022 into 10 to the power 23। दिस विल मेक 1.18.066 into 10 to the power 23, दैट इज 1.81 into 10 to the power 24। ठीक है, मॉलिक्यूल्स ऑफ NH3, एम आई मेकिंग सेंस? हाँ सर, वेरी गुड, लेट अस नाउ कम टू सॉल्व सम ऑफ द क्वेश्चन प्रेजेंट इन आवर एक्सरसाइज। अ सैंपल ऑफ प्योर वॉटर वॉट एवर द सोर्स ऑलवेज कंटेन डैश डैट डैश बाय मास ऑफ ऑक्सीजन एंड 11.1% बाय मास ऑफ हाइड्रोजन। तो यहां पर क्या पूछा जा रहा है, परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन कितना रहेगा, द टोटल शुड एड अप टू, सारे एटम्स का मास अगर हम ऐड कर दे दैट शुड एड अप टू 100%, दो ही है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन इज 11.1, तो 100 माइनस 11.1 क्या हो जाएगा, 88.9। तो वी आर गोइंग टू हैव फर्स्ट वन एज आवर आंसर, अदरवाइज वी कैन ऑल्सो डू H2O में टोटल मास इज 18, ऑक्सीजन इज 16, सो 16 बाई 18 इन टू 100, दिस विल मेक 8 बाई 9 इन टू 100, दिस इज इक्वल टू 800 बाई 9 विच इज 88.9%। इज दैट ओके? हाँ वेरी गुड, अगली चीज, अगला क्वेश्चन हम लोग खुद थोड़ा सा अटेम्प्ट करेंगे क्या? विच ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड डू नॉट डिस्टर्ब डिमॉन्स्ट्रेट द लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, कौन सा नहीं करता है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन? मल्टीपल प्रपोर्शंस ना, एनओ वाला होगा, एनओ और NO2 शायद। नहीं रुको, नहीं, एनओ एनओ उल्टा दिखाता है ना। देखिए,
मल्टीपल प्रोपोर्शन के लिए दोनों मॉलिक्यूल्स में एटम जो होने चाहिए वो सेम होने चाहिए, ठीक है? सो द ओनली इज थिंग विच कैन नॉट सो इज, इसमें दोनों एटम सेकेंड वाले एटम जो है, एक एटम तो कॉमन है बट दूसरा वाला एटम जो है वो डिफरेंट एलिमेंट के हैं, तो दिस कैन नॉट सो द लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, बाकी सारे सो करेंगे। मल्टीपल प्रोपोर्शन का पहला कंडीशन क्या होता है, सारे जो भी मॉलिक्यूल्स हैं उनमें सेम एटम्स प्रेजेंट, उनका क्वांटिटी डिफरेंट हो सकता है या होगा ही, बट द एलिमेंट्स हैज टू बी सेम, इज दैट ओके? हाँ वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग टेम्परेचर विल रीड द सेम वैल्यू ऑन सेल्सियस एंड फारेनहाइट स्केल? तो टेम्परेचर ऑन सेल्सियस एंड फारेनहाइट आर रिलेटेड एज सी बाई 100 इज इक्वल टू एफ माइनस 32/180 और सी बाई 5 इज इक्वल टू एफ माइनस 32/9। अब सी और एफ की न्यूमेरिकल वैल्यू सेम होनी चाहिए, तो सी और एफ को इक्वल कर देते हैं, तो सी को या तो एफ से रिप्लेस कर दो या एफ को सी से रिप्लेस कर दो, आइदर ऑफ द टू, वट एवर यू चूज लाइक। तो लेट अस से एफ को सी को एफ से रिप्लेस किया मैंने, तो एफ बाई 5 इज इक्वल टू एफ माइनस 32/9, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे इट विल बिकम 9F इज इक्वल टू 5F प्लस सॉरी माइनस 160, 32 × 5 इज 160, दिस विल मेक 4F इज इक्वल टू माइनस 160 और F इज इक्वल टू माइनस 40। तो कहां पर सेम वैल्यू शो करेगा, माइनस 40 डिग्री पर, इज दैट ओके? हाँ ये कैलकुलेशन समझ में आया, और कोई भी सेल्सियस फ़ारेनहाइट का कन्वर्सन इसी तरीके से होगा। अच्छा, इसमें केल्विन का भी कन्वर्सन अगर जोड़ना है तो के माइनस 273/100 कर लेते हैं, ये लिखवाया था मैंने शुरू में, लिखवाया होगा कहीं ना कहीं, एकदम शुरुआत में ही लिखवाया होगा। के माइनस 273/100 इज इक्वल टू सी बाई 100 इज इक्वल टू एफ माइनस 32/180, ठीक है? जिससे जिसमें कन्वर्ट करना हो आप कर सकते हैं। चलिए इसको करते हैं बंद। नेक्स्ट थिंग इज, अच्छा ये आंसर्स अगर नहीं किए हुए हो तो नोट करते जाओ सारे लोग, स्पेशली देवांग आपके लिए। एसआई यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इज एम्पियर। इन द रिएक्शन N2+3H2 गिव्स 2NH3, द रेशियो बाय वॉल्यूम ऑफ नाइट्रोजन हाइड्रोजन एंड अमोनिया इज 1:3:2। दिस इलस्ट्रेट द लॉ ऑफ गैसियस वॉल्यूम, कॉम्बिनेशन इन गैसियस वॉल्यूम, सॉरी लॉ ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ गैसियस वॉल्यूम, चा ये क्या बोलते हैं, नाम क्या था उसका यार, गैलुसिक लॉ, गैलुसिक लॉ ऑफ कंबाइनिंग गैसियस वॉल्यूम, ठीक है? वही ये बोलता था कि द गैसेस आर गोइंग टू कंबाइन इन अ गिवन फिक्स्ड वॉल्यूम रेशियो अंडर सिमिलर कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर टू फॉर्म सेम टाइप ऑफ गैसियस प्रोडक्ट एंड उसका वॉल्यूम रेशियो भी सेम रहे। तो 1:3 में अगर मैं नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को मिलाऊंगा तो आई विल ऑलवेज गेट 2 वॉल्यूम ऑफ अमोनिया, ठीक है ना? बस ये होना चाहिए कि तीनों का मेजरमेंट हम सिमिलर कंडीशंस में कर रहे हैं, सिमिलर कंडीशन मतलब सेम टेम्परेचर और प्रेशर कंडीशन,
ठीक है, विच ऑफ द फॉलोइंग हैज मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। अब मैक्सिमम नंबर कैसे निकालेंगे, इसका मॉलिक्यूलर मास है 28, ठीक है, 14 टू ज़ा, इसका 7 ग्राम हमने लिया है, तो 7 बाई 48 क्या हो जाएगा, 0.4 मोल्स के बदले एनए लिख लेते हैं, एनए रिप्रेजेंट्स दिस 0.4 मल्टीप्लाइड बाई 6.022 × 10^23। इसको लिखना मुश्किल काम होता है इसलिए हम एनए लिख सकते हैं, एनए लिखेंगे बट समझेंगे कि हम इस चीज से मल्टीप्लाई कर, ठीक है। 2 ग्राम ऑफ हाइड्रोजन का नंबर ऑफ मोल्स क्या हो जाएगा, 2/2 दैट इज 1, एंड मोल्स है तो एनए पार्टिकल्स हो जाएंगे। 8 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन में 8/32 दैट इज 1/4, अबे यार सॉरी ये 0.4 नहीं होगा, इट विल बी 0.25, ठीक है, दिस विल बी 1/4, 1/4 इज 0.25, 7/28 इज 1/4, 1/4 इज 0.25। I'm again reiterating it. This much Na is equal to 0.25 Na. तो ये भी उतना ही है जितना नाइट्रोजन है। अब ये 20 ग्राम ऑफ NO2 देख लेते हैं, तो 20 डिवाइडेड बाई NO2, N इज 14 प्लस O2 इज 32, 32 प्लस 14 इज 46, इसको 46 से डिवाइड कर देते हैं, दिस विल बिकम 10/23 Na, ठीक है। अगर सॉल्व करेंगे तो 23 चौके 92 होता है, दिस विल बिकम 0.4, 92 8 100 और 69, 43 Na के आसपास रहेगा, ठीक है। अब इन सब में कौन सबसे बड़ा है, कौन सा बड़ा है सबसे, 0.25 Na, 1 Na या 0.25 Na फिर से, या 0.43 Na, 1 Na, तो विच हैज ग्रेटेस्ट और मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, 2 ग्राम ऑफ H2 एंड इट इज इक्वल टू 1 एवोगाड्रो नंबर, इज दैट ओके, आर वी गेटिंग दिस पॉइंट। हाँ हरदेव एंड देवांग, यस सर, ओके, हाउ मेनी ग्राम्स ऑफ H2O आर प्रेजेंट इन 0.25 मोल्स ऑफ इट, ग्राम्स पूछा गया है, नंबर ऑफ मोल्स दिया हुआ है, तो 0.25 इज इक्वल टू मास ऑफ H2O अपॉन इट्स मॉलिक्यूलर मास विच इज 18, 18 को इधर ले जा करके मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.25 × 18 विल बी इक्वल टू 0.5 × 9 दैट इज 4.5 ग्राम, इज दैट ओके। अब हाँ मैं हाँ बोल बोल के थक गई सर। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इन 22.4 cm³ ऑफ नाइट्रोजन गैस एट STP इज 22.4 cm³, सीसी या एमएल हो गया ये, 22.4 ml, इसको लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 22.4 / 1000 हो जाएगा, दिस मच लीटर। अब 22.4 / 1000 whole / 22.4 विल गिव मी नंबर ऑफ मोल्स, इज दैट ओके, दिस इज सेम एज 22.4 / 1000 × 22.4, ये दोनों कैंसल, 1/1000 हो गया मोल्स। अब हमको पार्टिकल काउंट निकालना है, तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स क्या होते हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल्स
इंटू एन ए विच इज 6.022 इंटू 10 to the power 23। दिस विल बी इक्वल टू 1/1000 इंटू 6.022 इंटू 10 to the power 23। 1000 को 23 से डिवाइड करेंगे 10 to the power 23 से, दिस इज 10 to the power 3। इट विल बिकम 6.022 इंटू 10 to the power 20। इज दैट ओके? बात समझ में आ रही है? समझा। अब एक काम करिए, आप लोग बाकी के क्वेश्चन जो है ना वो खुद से करेंगे, और कुछ डाउट रहेगा तो बैठ के डिस्कस किया जाएगा, ठीक है? ओके सारे क्वेश्चन मैं करा दूंगा तो गड़बड़ हो जाएगा, पता ही नहीं ओके चलेगा हम लोगों को कि हम सर लोगों सर, को। हाँ बोलिए बेटा। वो जो मूल कॉन्सेप्ट वाला एग्जाम है हाँ वो कब है? कब रखना है? थर्सडे को मत रखो, बेचारे लोगों का बायो का पेपर है। नहीं वो बायो वालों का नहीं, तुम अपना बोलो। मेरे को क्या मालूम, आप बोलो ना आपके हिसाब से। अरे नहीं, थर्सडे वर्सडे को लेके खत्म करते हैं। नहीं सर, ठीक अरे हाँ सर है। चलो। द नेक्स्ट चैप्टर इज एनालिटिकल केमिस्ट्री, इंट्रोडक्शन टू एनालिटिकल केमिस्ट्री चैप्टर 2। दिस इज पार्ट ऑफ चैप्टर 1 ओनली और एक्सटेंशन ऑफ चैप्टर 1 ओनली। कुछ कुछ चीजें और एक्स्ट्रा भी हैं इसमें, जैसे बेसिक मैथमेटिक्स थोड़ा सा सिखाया हुआ है तो वो हम लोग पढ़ते चलेंगे। और एक सिग्निफिकेंट डिजिट्स के बारे में बताया हुआ है तो वो हम लोग आज कंप्लीट कर लेते हैं। फिर उसके बाद जो है वी विल कम बैक टू लाइक एम्पेरिकल फॉर्मूला एंड ऑल, परसेंटेज कंपोजिशन एंड एम्पेरिकल फॉर्मूला, ठीक है? उसके बाद वही सीक्वेंस में दिया हुआ है। और फिर उसके बाद स्टोइकोमेट्री के प्रॉब्लम्स हैं विच वी विल डिस्कस, कंसेंट्रेशन टर्म्स हैं, मोलैरिटी, मोलैरिटी मोलैरिटी एंड ऑल। तो कंसेंट्रेशन टर्म्स वी विल डिस्कस। अच्छा इसके बाद जो चैप्टर 3 है ना वो आप लोग को खुद से पढ़ना है, वो मैं नहीं पढ़ाऊंगा। सम एनालिटिकल टेक्निक, ये आप लोगों को खुद से पढ़ के आना है। आई जस्ट इसमें जो नहीं समझ में आएगा वो पार्ट सिर्फ मैं समझाऊंगा आप लोग, क्योंकि ये सिर्फ पढ़ने वाली चीज है, इसमें कुछ है नहीं, ठीक है ना? बात समझ में आ रही है? हाँ सर, इसमें जो चीज समझ में नहीं आती है बच्चों को वो सिर्फ होता है यही एक चीज, तो ये डिस्कलेशन अंडर रिड्यूस प्रोसेस हो सकता है ना समझ में आए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज, आई मीन सबसे जो नहीं समझ में आने वाली चीज होती है वो होती है क्रोमैटोग्राफिक टेक्निक। तो इसके बारे में मैं बता दूंगा आप लोगों को, आप लोग पढ़ के आएंगे तब, ठीक है ना? बाकी सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ जाएंगी, बचपन से पढ़ते आ रहे हो 7th 8th से, डिस्टिलेशन क्या है और बाकी सर मेरे को सारी। समझ नहीं आता, सारे अलग, सारे सर का बचपन अलग अलग क्यों है? क्योंकि बेटा बचपन छोटी चीज नहीं होती है ना। आपका बचपन 7वीं 8वीं है, रजनीश सर का बचपन 10वीं है जो 6 महीने पहले था। राइट चल क्या रहा है, हाँ चल क्या रहा है? असल में बचपन 10th तक है। मैं थोड़ा और नीचे कर देता हूँ बचपन का स्केल, तो मुझे लगता है कि वो 7th 8th में पढ़ाया ही जाता है। चलो ठीक है एंड सर, आप डिस्क्रिमिनेट करो, ठीक है। देन सेकेंड चैप्टर के बाद मैं सीधे वो क्रोमैटोग्राफी करने के बाद आई विल डायरेक्टली कम टू स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ठीक है? वेरी गुड, वेरी नाइस। लेट अस कम टू चैप्टर 2। बाकी तो ठीक है, चैप्टर 2 में हमारा जो है सबसे पहली चीज, विल जस्ट वॉक थ्रू इट, क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव के फंडे इन्होंने बताए हैं। एनालिटिकल केमिस्ट्री फैसिलिटेट्स इन्वेस्टिगेशन ऑफ केमिकल कंपोजिशन ऑफ सब्सटेंस। व्हाट डज इट फैसिलिटेट?
केमिकल कॉम्पोजिशन ऑफ सब्सटेंसेस के लिए हमारे पास मेथड्स जो होते हैं बहुत सारे होते हैं, और इनफैक्ट पूरी की पूरी केमिस्ट्री पढ़ने के बाद हमको एनालिटिकल केमिस्ट्री थोड़ी बहुत समझ में आ जाती है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे मेथड्स होते हैं किसी भी चीज को कैसे डिटेक्ट करेंगे, जैसे नाइट्रोजन डिटेक्ट करना है तो क्या करेंगे, तो उसके लिए काफी सारे काम करने पड़ते हैं, काफी सारे रिएक्शन हमको पता होने चाहिए। उसके बाद दो तीन रिएक्शन ऐसे होते हैं जिसके थ्रू हम उसको लाइक वी कैन से विद कंफर्मिटी दैट ओके दिस इज अ आई मीन दिस कंपाउंड हैज नाइट्रोजन इन इट। सिमिलरली कौन सा एलिमेंट है, और ठीक है नाइट्रोजन भी किस फॉर्म में, अमोनिया के फॉर्म में, नाइट्रेट के फॉर्म में, नाइट्राइट के फॉर्म में है, ठीक है, किस फॉर्म में है, या नाइट्रोसिल के फॉर्म में है, एनओ के फॉर्म में है, तो किस फॉर्म में है ये भी हमको पता चलेगा आफ्टर नोइंग मल्टीपल रिएक्शन, ठीक है। तो द प्रोसेस ऑफ एनालाइजिंग द केमिकल कॉम्पोजिशन दैट इज अ वेरी वास्ट फील्ड, बहुत बड़ा है, ठीक है, उसका कुछ एक पार्ट, या ठीक है चलो क्वालिटेटिव हमने पता कर लिया कि अच्छा ये है, तो वो पता करने का मेथड जो है लंबा है, बट पता करने के बाद जब हमको पता चल गया कि नाइट्रोजन कितना है कि नहीं है, या सल्फर है कि नहीं है, या कार्बन है कि नहीं है, ठीक है, तब हमारा टास्क हो जाता है। तो ये जो प्रोसेस है कि कौन सा एलिमेंट है कौन सा नहीं है हमारे कंपाउंड में या मॉलिक्यूल में, वो पता करना काफी लंबा प्रोसेस है, बट एक बार पता चल गया ना कि ये वाला है, ठीक है, तो वो कितना है ये पता करना बहुत मुश्किल काम नहीं होता है। उसके लिए हमारे दो तीन प्रोसेसेस होते हैं जिनको कंडक्ट करके हम इजीली पता कर पाते हैं कि कौन सा सब्सटेंस कितना है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब वो सारी हाँ चीजें जो है वो हम लोगों को केमिस्ट्री वाली प्रैक्टिकल बुक जो है लेकर के आए ना, वो प्रैक्टिकल बुक पलट के देखना, उसमें उसमें क्या है? उनमें उसके एनालिसिस का मेथड्स दिया हुआ है, जैसे नाइट्रोजन को कैसे डिटेक्ट करें या ओके कार्बन को कैसे डिटेक्ट करेंगे, ठीक है, और प्लस ये भी दिया हुआ है कि नाइट्रोजन का परसेंटेज कितना है कंपाउंड में ये पता कर सकते हैं, उसके लिए भी सेट ऑफ रिएक्शंस है, तो वो हमको प्रैक्टिकल केमिस्ट्री में पढ़नी होती है, एक्सपेरिमेंट करेंगे हम लोग तो वी विल कम टू। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज थोड़े टाइम बाद मैं उसको भी पढ़ा दूँ, अभी नहीं पढ़ाऊंगा, 12th वगैरह के शुरुआत में मैं वो सारी चीजें पढ़ा दूँ, अभी पढ़ाऊंगा तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, आधी चीजें समझ में नहीं आई, ठीक है, तब तक थोड़े कर वर के देख चुके होंगे हम लोग, तो थोड़ी थोड़ी चीजें उस तरीके से समझ में आ जाएंगी, और बाकी कुछ और चैप्टर्स पढ़ चुके होंगे हम लोग तो उससे थोड़ा समझ में आया रहेगा, सब मिला जुला करके आखिरी में समझाना मेरे लिए आसान हो जाएगा और तुम्हारे लिए भी समझना आसान हो जाएगा, अदरवाइज बोथ ऑफ अस विल बी इन वेरी मच ट्रबल। इट यूजेस इंस्ट्रूमेंट्स एंड मेथड्स टू सेपरेट आइडेंटिफाई एंड क्वांटिफाई द मैटर अंडर स्टडी, सेपरेट आइडेंटिफाई एंड क्वांटिफाई द एनालिसिस दस प्रोवाइड्स केमिकल और फिजिकल इंफॉर्मेशन अबाउट अ सैंपल, एनालिसिस में भी क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव, दो तरह की एनालिसिस होती है हमारे पास, क्वालिटेटिव होता है और क्वांटिटेटिव होता है। क्वालिटेटिव का मतलब क्या होता है, क्वालिटी बताना कौन है कौन नहीं है, ठीक है, और कितना है ये बताना क्वांटिटेटिव का काम होता है, ठीक है, तो क्वांटिटेटिव इज अमाउंट स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, क्वालिटेटिव इज कंस्टिट्यूएंट स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, इज दैट ओके। क्वालिटेटिव एनालिसिस इज कंसर्न विद डिटेक्शन और ऑफ द प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ एलिमेंट्स इन कंपाउंड एंड मिक्सचर्स ऑफ द कंपाउंड, क्वांटिटेटिव एनालिसिस डील्स विद डिटर्मिनेशन ऑफ द रिलेटिव प्रोपोर्शन ऑफ एलिमेंट्स इन द कंपाउंड एंड मिक्सचर, इट्स नॉट जस्ट रिलेटिव इट कुड बी एब्सोल्यूट ऑल्सो, ठीक है, तो इट एक्चुअली गिव्स यू द आइडिया ऑफ अमाउंट ऑफ सब्सटेंस प्रेजेंट। नाउ रिमेंबर ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री विच डील्स विद स्टडी ऑफ द ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री
केमिस्ट्री विच डील्स विद स्टडी ऑफ सेपरेशन आइडेंटिफिकेशन क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव डिटरमिनेशन ऑफ कॉम्पोजिशन ऑफ डिफरेंट सब्सटेंस इज कॉल्ड एनालिटिकल केमिस्ट्री। ठीक है, इट्स अ बिग ब्रांच। सारा डेवलपमेंट ऑफ केमिस्ट्री जो है दैट इज अकाउंटेड टू एनालिटिकल केमिस्ट्री। ठीक है, इम्पॉर्टेंस ऑफ एनालिटिकल केमिस्ट्री बहुत सारे इंपॉर्टेंस है। द कोर्स ऑफ एनालिटिकल केमिस्ट्री एक्सटेंड्स द नॉलेज अक्वायर्ड बाय द स्टूडेंट्स इन स्टडी जनरल इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। केमिकल एनालिसिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड ऑफ मॉनिटरिंग द कॉम्पोजिशन ऑफ रॉ मटीरियल्स इंटरमीडिएट्स एंड फिनिश प्रोडक्ट्स एंड ऑल्सो कॉम्पोजिशन ऑफ एयर इन स्ट्रीट एंड प्रिमाइसिस ऑफ इंडस्ट्रियल प्लांट। In agriculture, chemical analysis is used to determine the composition of soil and fertilizers which we can use in it. In medicine, to determine the composition of medicinal preparations, analytical chemistry has application in forensic science, engineering, and industry. Industrial process as a whole and production of new kinds of material are closely associated with analytical chemistry. ठीक है? सो इट्स लाइक अगर हमें पता चला कि किसी सब्सटेंस के अंदर में ये इतनी इतनी चीजें और वो सब्सटेंस हमारे लिए यूजफुल है, तो अगली बार बनाना होगा तो क्या करना होगा मुझे, उसको सेम कॉम्पोजिशन में हमको चीजें या सेम प्रोपोर्शन बाय मास में हमको चीजें लेकर के रिएक्ट करा देनी होंगी, तो हमारी लाइफ ईजी हो गई और हमको पता होगा कि कितना सब्सटेंस बनेगा। या दूसरे तरह से हम सोचे कि अगर मुझे एक्स अमाउंट ऑफ सब्सटेंस बनाना है तो उसका कॉम्पोजिशन अगर मुझे पहले से पता है तो मैं कैलकुलेट कर सकता हूं कि कितना कंस्टिट्यूएंट जो उसके हैं वो कितने कितने ग्राम्स लेने हैं, सो दैट मुझे एक्स ग्राम ऑफ फाइनल प्रोडक्ट मिले। ठीक है, इससे वेस्टेज नहीं होगा, इज दैट ओके? हाँ गुड। Industrial process as a whole and production of new kinds of material are closely associated with analytical chemistry. Analytical chemistry consists of classical wet chemical methods and modern instrumental methods. ठीक है, अच्छा देखो आज के डेट में एनालिटिकल केमिस्ट्री जो है ना, मतलब जितने भी टेक्निक्स वगैरह हम लोग पढ़ेंगे ना वो सब है पहले यूज होता है 200-250 साल पहले। ठीक है, पिछले 70-80 सालों से हमारे पास एक मशीन आ गई है जिसका नाम है एसीएम। पहले बहुत महंगी होती थी, अब थोड़ी सस्ती हो गई, तो अब जनरल भी लैब वगैरह में रह जाती है, पहले बड़े बड़े लैब में रहा करती। जैसे IIT बॉम्बे में एसीएम की मशीन पिछले 30 सालों से पड़ी हुई है, 30 से 35 सालों से। ठीक है, तो मतलब पहले तो अक्रॉस इंडिया के सारे सैंपल्स आते थे, बट अभी थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट हो गया है क्योंकि काफी सारे जगहों पर वो एसीएम मशीन आ गई है। तो अब थोड़ा सा ऐसा है कि महाराष्ट्र एंड नियर बाई रीजन के जो सैंपल्स रहते हैं सिर्फ वहीं आते हैं। एसीएम एक मशीन होती है, स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी उसको बोलते हैं। उसमें हमको सैंपल बेसिकली जो होता है पैलेट्स के फॉर्म में डालना होता है। पैलेट्स मतलब एक छोटा सा कटोरी होता है एल्यूमिनियम का या टिन का बना हुआ, उसमें उसको हम जो भी मटेरियल है उसको क्रश करके और एक ऑर्गेनिक बाइंडर होता है उसके साथ मिक्स करके उसका क्या मैं बोल सकते हैं डस्ट पार्टिकल में कन्वर्ट करके और फिर उसको बाइंडर के साथ मिक्स करके उस पैलेट में भर देते हैं, और पैलेट में भरने के बाद फिर हम उसको ले जाते हैं सूखने के लिए रखते हैं और फिर उसके बाद उसको कॉम्प्रेस कर देते हैं तो वो एक चपटी चीज बन जाती है। ठीक है, नहीं एक्चुअली पैलेट ही सिर्फ बनाते हैं और पैलेट बना करके दे देते हैं, अब वो चिपटा करने का काम वो अंदर ही कर लेते हैं और उसको इसका उस सैंपल को खाली वो डालेंगे एक जगह पे और बाकी सब काम वो मशीन करके और हमको एग्जैक्टली सारी चीजें बता देता है कि इसमें इतना परसेंट कार्बन है, इतना परसेंट हाइड्रोजन है, इतना परसेंट लेड है, इतना परसेंट
एक्स वाई जेड है, जिसमें जो जो चीजें वो सारी चीजें वो निकाल के दे देता है। और सिर्फ यही नहीं करता है, उसके अलावा ये भी हमको बता देता है कि उसमें जो एलिमेंट्स है वो एलिमेंट्स किस पर्टिकुलर टाइप के मॉलिक्यूलर फॉर्मेट्स में है, जैसे नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन है, तो इज इट इन द फॉर्म ऑफ अमोनिया या नाइट्रोजन हाइड्रोजन ऑक्सीजन है तो वो नाइट्रेट के फॉर्म में है या नाइट्राइड के फॉर्म में है या नाइट्रोसो के फॉर्म में है। तो बेसिकली ये हो गया कि फंक्शनल ग्रुप जो होते हैं वो भी वो बता देता है, कटायन अनायन वो भी बता देता है, प्लस एलिमेंट का कॉम्पोजिशन तुम्हारे मॉलिक्यूल में क्या है वो भी बता देता है, तो वो सब कुछ बता देता है इन शॉर्ट। और कोई नोन कंपाउंड अगर है तो वो फॉर्मूला भी बता देगा तुमको कि अच्छा आपके सैंपल के अंदर ये वाला और ये वाला नोन कंपाउंड्स मिला है, ठीक है। अगर कोई अननोन कंपाउंड रहा तो उस अननोन कंपाउंड का भी फॉर्मूला, एक्सपेक्टेड फॉर्मूला आपको निकाल के दे देगा। तो ये सारे काम वो कर देता है, तो अब हमारी लाइफ जो है वो ऑटोमेटेड हो गई। इज दैट ओके, बात समझ में आ रही है? सो ये सारे काम करने की हमको जरूरत नहीं पड़ती है, वो सारे रिपोर्ट्स एग्जैक्टली बना के 5-7 पन्ने के ये में दे देता है। और कुछ ज्यादा अगर आपके अंदर और कीड़ा है तो वो कुछ ग्राफ्स भी आपको बना के दे देता है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिक, कि आप हमको वेरीफाई कर लो हम सही बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं, ठीक है। हाँ मैंने यूज किया है। सो या आई हैव यूज्ड इट वेरी क्लोजली, तो इसलिए मुझे पता है कि वो रिपोर्ट्स वगैरह, दैट वाज पार्ट ऑफ माय बीटीपी बैचलर प्रोजेक्ट, सो इट वाज अ गुड एक्सपीरियंस नेवरदलेस, लेट्स मूव ऑन। तो मतलब एसीएम के आने से बेसिकली हमारी एनालिटिकल केमिस्ट्री में जो लेबोरेटरी वर्क था ना, टिपिकल लेबोरेटरी वर्क, वो हमारा काफी कम हो गया है, सिग्निफिकेंटली कम हो गया है, या ऐसे बोलो ड्रास्टिकली कम हो गया है। अब ये काम करने के लिए एनालिसिस जो है, वैसे उसको भी करने में 2 दिन का टाइम जाता है, क्योंकि सैंपल बनाया मैंने, सैंपल बना करके मैं पहले उसको ग्राइंड एंड क्रश करना होता है, साइज एक बार चेक करना होता है, पार्टिकल साइज कितना हो गया है, और फाइन पार्टिकल साइज होने के बाद फिर बाइंडर मिला करके वो एक दिन सूखने में जाता है, फिर उसके बाद उसको एनालिसिस के लिए डाला जाता है। तो 2 दिन में हो गया, बट एक्चुअली मुझे अगर एनालिसिस करनी हो केमिकल प्रोसेस से तो इट इज गोइंग टू टेक मी मंथ्स, ठीक है। अलग अलग कंपोनेंट्स का अलग अलग टेस्ट करूंगा, क्वांटिफिकेशन करूंगा, इट इज गोइंग टू टेक मी मंथ्स, 2 से 3 से 4 महीने भी लग सकते हैं, ठीक है ना। तो और ये मुझे कहा 2 दिन में सारी इंफॉर्मेशन बता करके हाथ में दे दिया, और हमको खाली उसको सारे गुड डेटा को कंपाइल करके अपने रिपोर्ट में डालना था, और फिर उसके बाद अपना ओवरव्यू एंड थेसिस देखना था कि जो काम किया है वो कितना सक्सेसफुल है, और फटाफट करके। तो बेसिकली मेरे काम को बहुत रिड्यूस कर दिया उसने, और हर किसी के काम को रिड्यूस कर देता है। एनालिसिस इज कैरिड आउट ऑन अ स्मॉल सैंपल ऑफ मटीरियल टू बी टेस्टेड एंड नॉट ऑन द एंटायर बल्क। व्हेन द अमाउंट ऑफ सॉलिड और लिक्विड सैंपल इज अ फ्यू ग्राम्स, द एनालिसिस इज कॉल्ड सेमी माइक्रो एनालिसिस, ठीक है। इट इज ऑफ टू टाइप्स, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। क्लासिकल क्वालिटेटिव एनालिसिस मेथड इंक्लूड सेपरेशन सच एज प्रेसिपिटेशन, एक्सट्रैक्शन एंड डिस्टिलेशन। आइडेंटिफिकेशन मे बी बेस्ड ऑन डिफरेंस इन कलर, ऑर्डर, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, रिएक्टिविटी। क्लासिकल क्वांटिटेटिव मेथड्स कंसिस्ट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस, ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस, और एक और चीज होता है एडियोमेट्रिक एनालिसिस, यू डीओ मेट्रिक एनालिसिस। हाँ देखिए, वॉल्यूमेट्रिक में सॉल्यूशंस की एनालिसिस करते हैं हम, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन के टर्म्स में, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ एक सॉल्यूशन रिएक्टिंग विद वॉल्यूम ऑफ अदर सॉल्यूशन विल बी प्रोड्यूसिंग सम वॉल्यूम ऑफ द थर्ड सॉल्यूशन। ग्रेविमेट्रिक में
एक कंपाउंड का मास विल रिएक्ट विथ मास टू ऑफ कंपाउंड टू और एलिमेंट टू टू प्रोड्यूस मास थ्री. तो मास मास के टर्म्स में जब एनालिसिस करेंगे वी आर गोइंग टू कॉल इट ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस, वेर एज यूडियोमेट्रिक में वॉल्यूम ऑफ गैसेस के टर्म्स में एनालिसिस करें. आर वी गेटिंग द डिफरेंस? तीन स्टेट्स ऑफ मैटर है, तीनों के लिए अलग अलग नाम हमने बहुत पहले डिफाइन कर दिया था. इज दैट ओके? वेरी गुड डार्विन. चलिए नेक्स्ट थिंग इज, आज के लिए यहीं पे रुक जाते हैं, बाकी की पढ़ाई एक बार कल कर लेंगे. कल कर ओके ठीक है, कल कर लेंगे. नहीं कल नहीं करते हैं, सोच लो सर कल कितने बजे? कल करेंगे तो 8 बजे से करेंगे, 8 बजे से करेंगे, आठ ओके बजे आ सर. जाना. ओके सर. ओके.